तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है देवांश और आज मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में लेटेस्ट आईफोन 10 का कंट्रोल पैनल हम कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए हमें एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, कंट्रोल सेंटर। ये ऐप आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम इसे ओपन करेंगे। यहाँ से ये ऐप सेट हो चुका है। ये है आईफोन 10 का कंट्रोल पैनल एंड्रॉयड फ़ोन में। यहाँ से आप ब्राइटनेस सेट कर सकते हैं, वॉल्यूम, और यहाँ से म्यूज़िक भी आप सेट कर सकते हैं। तो म्यूज़िक प्लेयर यहाँ से सिलेक्ट करेंगे हम। और यहाँ से आप डायरेक्ट गाने भी सुन सकते हैं।